तो देखो मैं लाना है हेलीकॉप्टर। आपको इसका पीछे का पार्ट भी दिखा देता हूँ। ये देखिए। ओके, तो चलिए शुरू करो। इधर लिखा है इजी कंट्रोल, इधर लिखा है वेलोसिटी मिनी हेलीकॉप्टर। ओके, अभी स्टार्ट करते हैं। इससे सेलो टेप लगी हुई है, पैसे भी हो गया। ये क्या है? हेलीकॉप्टर का रिमोट है ये। ओके, और ये देखिए, ये हेलीकॉप्टर बहुत मस्त लग रहा है। चलो तो अभी इसको, हम बाहर निकालते हैं। हाँ, ये बाहर निकल गया। इसको हो गया, ये भी निकाल लो। दीदी को भी देखना है, दीदी को दिखा के पास ये में लो, लेके जाना है। ये रिमोट। ओके, अभी इसमें हेलीकॉप्टर में इधर ये ऑन बटन है, ये वाला, ये इसको हमने किया ऑन। देखो अभी लाइट होगी ना, चालू हो गई। देखा इधर चालू हो रही है लाइट। ओके, दूर हट जाओ, दूर हट जाओ, मैं भी हट जाता हूं। दूर हट जाओ, दूर हट जाओ। अभी इधर से एक मिनट, इसमें से अभी इसको ऑन करो। ये इसको एक बार ऐसे करके ऐसे कर दो। ओके, इसको ऑन किया। अभी ये मिड, अभी इसको करो, ऐसे ऑन करो। अब देखना अभी क्या आएगा। ये देखिए, ले नीचे आ जा, नीचे आ जा। लो बबले।